हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। आज दोस्तों हम बात करने वाले एरर कोड्स के बारे में। जैसे कि लास्ट वीडियो में हमने बताया था कुछ एरर कोड्स के बारे में, तो आज फिर से हम बात करने वाले एरर कोड्स के बारे में। चलिए शुरुआत करते हैं। सब्सक्राइब कर ले दोस्तों हमारे चैनल को और बेल आइकन पे दबाना ना भूले हमारे लेटेस्ट वीडियो के अपडेट के लिए। तो दोस्तों लास्ट टाइम जैसा कि हमने बात किया था एरर कोड्स के बारे में, E1 के बारे में, E0 के बारे में और E2 के बारे में। तो दोस्तों इसी सीरीज़ को हम आगे बढ़ाते हुए चलते हैं एरर कोड्स के आगे। हम आज बात करने में एरर कोड्स E3 के बारे में और एरर कोड E4 के बारे में। अगर दोस्तों आपने E0, E1 और E2 का एरर कोड का वीडियो नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दोस्तों जाए और देखे जरूर, ये डक्टेबल एसी का। तो दोस्तों आगे बढ़ते हुए चलते हैं हम अब E3 के बारे में। E3 एरर कोड जब आता है हमारे डक्टेबल एसी में दोस्तों, तो इसका मतलब होता है कोयल सेंसर फॉल्ट। तो कोयल सेंसर दोस्तों किस तरह का होता है मैं दिखाता हूँ अभी आप लोगों को। तो दोस्तों ये रहा हमारा कोयल सेंसर। आप जैसे कि देख सकते हैं ये कूलिंग कॉइल में लगा होता है, ठीक है। आप अगर ये E3 अगर आपका एरर कोड आ रहा है तो आपको ये सेंसर कुछ नहीं करना, बस चेंज करना। या तो ये इसका कनेक्शन लूज होगा पीसीबी से, या फिर ये फॉल्ट होगा, खराब होगा ये सेंसर आपका। इसी तरह से आगे बढ़ते दोस्तों, आगे बढ़ते हैं हम। तो दोस्तों आगे बढ़ते हुए चलते हैं हम अपने अगले एरर कोड्स की तरफ, जो कि ये एरर कोड E4 एरर कोड। अगर E4 एरर कोड आपके डक्टेबल एसी में आता है तो दोस्तों इसका मतलब है कि आपका जो रूम सेंसर है वो फॉल्ट है, यानी कि रूम सेंसर आपका खराब है। जिस तरह से हमने कोयल सेंसर दिखाया उसी तरह दोस्तों आप जैसे कि देख सकते हैं ये हमारा कोयल सेंसर है, लेकिन रूम एयर सेंसर भी इसी तरह का होता है, बट ये इसका टॉप में ब्लैक होता है, तो वो भी कूलिंग कॉइल में ही लगा होता है एवोपरेटर में। तो आप देख सकते हैं वो या तो उसका रेजिस्टेंस कम हो गया होगा, या लूज कनेक्शन होगा, या वो डेड हो गया होगा। तो उसे चेंज कर ले और आपका E4 एरर भी हट जाएगा। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो बताना ना भूले और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। और मिलते हैं फिर से अगले एरर कोड्स के बारे में लेकर। हम मित्सुबिशी का एरर कोड जल्दी लेके आएंगे पूरा सीरीज, तो देखते रहे और बने रहे। सब्सक्राइब करना ना भूले। शुक्रिया।